तो दोस्तों अभी देखिए ड्यूटी निकलने का टाइम है और बारिश इतना ज़्यादा है कि अभी हम क्या बताएं आपको। देख सकते हैं बारिश बहुत ही पूरी रात बारिश हुआ है। हाँ। अभी भी बारिश हुआ है, हो ही रहा अभी तक बारिश। पूरी रात बारिश हुआ कि नहीं? पूरी रात हुआ है। अभी कितना दिन तक बारिश है? नहीं, महीना तक। 3 महीना तक। अपने यहाँ बारिश हो रहा है? अपने नहीं हो रहा है। जहाँ अपने यहाँ ज़्यादा इस समय बारिश का काम है तो अपने यहाँ बारिश नहीं हो रहा है, और यहाँ पे साला प्रतिदिन बारिश हो रहा है। हाँ, अपने यहाँ एकदम सख्त ज़रूरत है बारिश का, लेकिन बारिश हो नहीं रहा है। और यहाँ महाराष्ट्र में इतना बारिश है, इतना बारिश है कि आप परेशान हो जाएंगे बारिश से।